अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू आवर चैनल। आज की जो वीडियो है इसके अंदर मैं डिस्कस करने लगा हूं कि आपको अगर कफ है या सोर थ्रोट है तो आप एंटीबायोटिक या कफ सिरप जो आप मार्केट से फार्मेसी से लेके यूज करते हैं उसके कुछ साइड इफेक्ट्स भी होते हैं। तो मैं आपको एक ऐसी रेमेडी बताने जा रहा हूं, एक ऐसा होममेड सिरप बताने जा रहा हूं जिसको आप आपके हर घर में वो चीजें मौजूद हैं, आप इजीली अपने घर में उसको बना सकते हैं और अपनी कफ को खत्म करने के लिए या सोर थ्रोट खत्म करने के लिए उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो सिरप है इसके अंदर मैं चार चीजें बताऊंगा। एक, आपने इसके अंदर शहद का इस्तेमाल करना है, मतलब हनी। दूसरा, आपने एप्पल साइडर विनेगर का इस्तेमाल करना है जिसको सेब का सिरका कहा जाता है। और तीसरा, आपने लेमन यूज करना है। और चौथा, आपने पानी। ये चार चीजों का कॉम्बिनेशन आप बनाएंगे और एक बेहतरीन सा सिरप बन जाएगा। आप उस सिरप को यूज करेंगे, वो एंटीबायोटिक का काम भी करेगा, एंटी एलर्जी का काम भी करेगा और आपकी कफ को सप्रेस भी करेगा। आपको सुकून महसूस होगा क्योंकि आप जब उसको पीते हैं, जो आप हमने उसके अंदर यूज किया है हनी को, वो सूदिंग इफेक्ट देता है जिसकी वजह से आपकी कफ सप्रेस हो जाती है। शहद की किस्म है मनुका हनी। अगर आप उसको यूज करते हैं तो उसके अंदर ऐसे केमिकल पाए जाते हैं जो कि ऑक्सीजन को हीमोग्लोबिन में से निकालते हैं, जिसकी वजह से हीलिंग प्रोसेस तेज हो जाता है और वो एज अ एंटीबायोटिक और एंटी एलर्जी एक्ट करता है। तो अगर आप हनी कोई भी यूज कर सकते हैं। अगर आपको ये वाला स्पेसिफिक हनी मिल जाए तो ये बहुत अच्छा है। इसका नाम है मनुका हनी, ये आपको मार्केट से मिल सकता है। 2 टेबलस्पून आप एप्पल साइडर विनेगर के यूज करेंगे सिरप में। आपने सबसे पहले एक जार लेना है, उसके अंदर 2 टेबलस्पून एप्पल साइडर विनेगर डालना। एप्पल साइडर विनेगर डालने का मकसद क्या है? असल में एप्पल साइडर जो विनेगर है, ACV सेब का जो सिरका है, ये फैगोसाइटोसिस को बढ़ाता है और इम्यून प्रोसेस को बढ़ाता है, जिसकी वजह से आपके जो बॉडी के अंदर आपके गले में जो इन्फेक्शन होगा वो जल्दी से जल्दी खत्म हो जाएगा आपकी बॉडी में से। उसके बाद 2 टेबलस्पून आप लेमन जूस डालेंगे। जो आपको लेमन होगा उसके 2 टेबलस्पून आप उसको एप्पल साइडर विनेगर के अंदर उस जार में डाल देंगे। जो लेमन है ये असल में नेचुरल एंटी माइक्रोबियल एक्ट करता है। इसमें बहुत सारा विटामिन सी होता है और ये भी आपके इन्फेक्शन को खत्म करता है और ये कफ को सप्रेस करने के लिए काम करता है। उसके बाद आप 2 टेबलस्पून हनी लेंगे। अगर आपको मनुका हनी मिल जाए तो वेल एंड गुड, वरना आप दूसरा हनी भी यूज कर सकते हैं। और उसके अंदर 1 गिलास पानी का डालें और इसको मिक्स करके सिरप बना लें। अब इसको अपने गर्म या ठंडा करने की जरूरत नहीं है। कुछ लोग क्या करते हैं कि गला खराब उसकी वजह से इसको गर्म करने लग जाते हैं। वो उसको क्यों नहीं करना चाहिए? बिकॉज इसके अंदर बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं। जो आप हनी आपने इसके अंदर डाला है और लेमन जूस इसके अंदर डाला है, एप्पल साइडर विनेगर डाला है, तो इसके अंदर जो माइक्रोब्स हैं और इसके अंदर जो जितने भी आपके केमिकल्स हैं, एंजाइम्स हैं, वो सारे डिस्ट्रॉय हो सकते हैं। तो वो आपको फायदा के बजाय नुकसान देगा। इसलिए आप इसको जिस तरीके से रूम टेम्परेचर पे बनाएं उसी पे इस्तेमाल करें। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है सिरप से रिलेटेड या हेल्थ रिलेटेड इश्यू से कोई भी आपका रिलेटेड क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग आवर वीडियो।